क्या आपने कभी रात की खामोशी में धरती की गुनगुनाहट सुनी है? दुनिया भर में हजारों लोग एक अजीब सी लो फ्रीक्वेंसी आवाज सुनते हैं, जैसे पृथ्वी सांस ले रही हो। इसे कहते हैं द हम। ये आवाज 30 से 40 हर्ट्ज की होती है, इतनी धीमी कि हर कोई इसे सुन नहीं सकता। यूके, अमेरिका, जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया और भारत में भी लोगों ने यही आवाज सुनी है। विज्ञान कहता है ये माइक्रो कंपन हो सकते हैं या दिमाग का भ्रम, लेकिन सच ये है आज तक इसका कोई पक्का कारण नहीं मिला। कुछ लोग मानते हैं ये पृथ्वी की अपनी प्राकृतिक गूंज है। क्या आपने कभी ऐसी आवाज सुनी है?